कश्मीर की वादी, पहाड़ों में छपी है कोई जन्नत की निशानी, धुंध में लिपटी हुई ख्वाबों जैसी कहानी। चश्मे बहते हैं जैसे अशार की लहरें, हर पतुआ हर फूल कुदरत की गवाही। चनारों की छांव में खामोशी बोलती है, हर रंग में छपी कोई दिल की बात होती है। मगर उन हुसैन नज़ारों में छुपा है एक दर्द, जैसे चांदनी रात में हो छाया अंधेर गर्द। सदाओं में बिखरी है फरान जिगर, कश्मीर की फजाओं में है खामोशी का असर, पर उम्मीद का